हेलो, नमस्ते। मैं डॉक्टर संपूर्णा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज के इस योगा सेशन में। आज हमारा टॉपिक है योगा फॉर नेक पेन, सर्वाइकल पेन। तो नेक पेन, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम आजकल बहुत ही कॉमन होती जा रही है। ये केवल एक लाइफस्टाइल का इशू है। जब हम लगातार रॉन्ग पोस्चर में बैठते हैं, सिटिंग करते हैं ऑफिस में या फिर घर पे नीचे गर्दन झुकाकर लगातार काम करते रहते, तो अक्सर ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो किस तरह से, वो कौन कौन से आसन हैं, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है जिनको करने के बाद आप बहुत ही जल्दी नेक पेन, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम को क्योर कर सकते हैं और साथ ही साथ अपनी नेक की मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए भी ये बहुत ही इफेक्टिव एक्सरसाइज है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे नेक की स्ट्रेचिंग से। तो नेक की स्ट्रेचिंग से क्या होगा, आपकी नेक की मसल्स में स्ट्रेंथ आएगी, ब्लड का फ्लो होने लगेगा, ब्लड का सर्कुलेशन होने लगेगा और जो स्टिफनेस है वो दूर होने लगेगा। और इसके स्टिफनेस के दूर होने से आपको पेन में बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलेगा। तो आइए सबसे पहले क्या करना है आपको, फर्स्ट जो वेरिएशन है नेक स्ट्रेचिंग का, इसमें आपको अपने नेक के मसल्स को पूरा स्ट्रेच कीजिए। जितना ज़्यादा आप पीछे की डायरेक्शन में लेके जा सकते हैं अपने नेक को, उतना लेके जाइए। पूरी आपके नेक के मसल स्ट्रेच होंगी। ये बहुत ही इफेक्टिव है नेक की मसल्स स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, आपके फूड पाइप को क्लियर करने के लिए, साथ ही जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है उनके लिए भी, जिनको नेक पे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फैट है, डबल चिन है, उसे दूर करने के लिए। तो इस तरह से आप अपने नेक के मसल्स को इतना ज़्यादा पीछे की तरफ स्ट्रेच कीजिए कि आपका सिर का पीछे वाला हिस्सा आपकी बैक को टच करे। ब्रीदिंग करके होल्ड करके रखिए, इनहेल करके पूरा होल्ड करके रखिए। जितनी ज़्यादा देर तक आप होल्ड कर सकते हो होल्ड कीजिए। पूरा इनहेल करके होल्ड करके रखिए, लगभग 10 सेकेंड होल्ड कीजिए और फिर ब्रीथ आउट करते धीरे धीरे सामने लेके आइए फेस को। आपको याद रखना है कि यदि आपको सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम है तो कभी भी आपको गर्दन को आगे नहीं झुकाना है, फॉरवर्ड बेंडिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, इसे अवॉइड करें। तो इस तरह से नेक की मसल्स को आपको स्ट्रेच करना है, नेक को पूरा पीछे लेके जाना है। तो इस तरह से आपको इसे करना है लगभग 5 टाइम्स। स्टार्टिंग में यदि आपको बहुत मुश्किल लगता है, बहुत तकलीफ होती है, तो आप 3 टाइम्स भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट है वेरिएशन नेक का। तो अपने चिन को आप अपनी लेफ्ट शोल्डर की लाइन में लेके जाइए। अपने चिन को जितना ज़्यादा लेके जा सकते हो उतना। बैकबोन को एकदम स्ट्रेट करेंगे, शोल्डर्स को ओपन करके रखेंगे और अपने 2 फिंगर से, अपने मिडिल फिंगर एंड इंडेक्स फिंगर से अपनी चिन को प्रेस कीजिए, स्ट्रेच कीजिए और अपनी चिन को शोल्डर लाइन में लाने की कोशिश कीजिए। जितनी ज़्यादा देर तक आप होल्ड करके रख सकते हैं होल्ड करके रखिए। देखिए लगातार आप स्ट्रेच करते रहिए, प्रेस करते रहिए। काउंट भी कर सकते हैं आप, 10 सेकेंड तक काउंट कर सकते हैं। इसके बाद ब्रीदिंग करते धीरे धीरे वापस आ जाइए, फेस को सामने ले आइए और फिर इसी तरह से हम राइट साइड में भी लेके जाएंगे। इनहेल करते हुए आप अपनी चिन को पूरा लेके जाइए और फिर 2 फिंगर से प्रेस कीजिए, पूरा स्ट्रेच कीजिए और अपनी चिन को शोल्डर लाइन में लाने की कोशिश कीजिए। 10 सेकेंड तक होल्ड करते रहिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इनहेल करते धीरे धीरे वापस आ जाइए, लंबी गहरी सांस पर लीजिए। अब नेक की स्ट्रेचिंग का जो थर्ड वेरिएशन है वो है, आप अपने नेक को पूरा साइड में लेके जाइए, लेफ्ट शोल्डर की डायरेक्शन में। अपने लेफ्ट ईयर को शोल्डर के पास जितना ज़्यादा आप लेके जा सकते हो उतना लेके जाइए। इसके बाद अपने सेम हैंड से इस तरह से प्रेस कीजिए, स्ट्रेच कीजिए। अपने फिंगर टिप्स को जस्ट आप अपने ईयर के ऊपर रखिए और फिर पूरा प्रेस कीजिए, स्ट्रेच कीजिए। अपनी शोल्डर को और एल्बो को पूरा स्ट्रेच करके रखिए। पूरा आपको साइड में स्ट्रेच फील होगा। पूरा स्ट्रेच कीजिए 10 सेकेंड तक कंटिन्यूसली। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10।
इनहेल करते धीरे धीरे वापस आ जाइए, लंबी गहरी सांस भर लीजिए और फिर इसी तरह से अपने राइट ईयर को राइट शोल्डर के पास धीरे धीरे लेके जाइए, जितना ज़्यादा पास लेके जा सकते हो उतना, और फिर अपने सेम हैंड से पूरा प्रेस कीजिए, स्ट्रेच कीजिए, टच करने की कोशिश कीजिए। बहुत ही इफेक्टिव है, पूरा स्ट्रेच आपको फील होगा नेक की मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, ब्लड के सर्कुलेशन के लिए, नेक पेन, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। इसे आप चेयर पे भी कर सकते हैं, सोफे पे बैठ के भी कर सकते हैं, टीवी देखते देखते भी कर सकते हैं, ऑफिस में भी कर सकते हैं, जब भी आप फ्री टाइम है तब आप कर सकते हैं, और इसे आप खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ज़रूरी नहीं है आपको 10 सेकेंड ही होल्ड करना है, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं, 20 सेकेंड भी, 30 सेकेंड भी। ओके, तो ये थे नेक स्ट्रेचिंग के 3 वेरिएशन। इसके बाद आपको क्या करना है, अपने फेस को सामने रखिए और अपनी बैकबोन को एकदम सीधा करके रखिए, और अपने राइट हैंड को, राइट हथेली को जस्ट अपने ईयर के ऊपर रखिए, और फिर लंबी गहरी सांस भरिए। और इसके बाद आपको क्या करना है, अपनी हथेली से सिर की डायरेक्शन में प्रेशर लगाइए, और सिर से हथेली की डायरेक्शन में प्रेशर लगाइए। पूरा प्रेस कीजिए, प्रेशर लगाइए, पूरा प्रेस करते रहिए, लगातार स्ट्रेच करते रहिए, प्रेस करते रहिए। हथेली से सिर की डायरेक्शन में प्रेशर लगाना है, और सिर से हथेली की डायरेक्शन में प्रेशर लगाना है। तो 10 सेकेंड तक इस तरह से करते रहिए। बहुत ही इफेक्टिव है नेक की मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, जितनी भी स्टिफनेस उसे दूर करने के लिए। इसके बाद ब्रीथ आउट करते रिलैक्स हो जाइए, हाथ को नीचे ले आइए, और फिर इसी तरह से दूसरी साइड में भी करेंगे। इस तरह से अपनी हथेली को जस्ट ईयर के ऊपर रखिए, और फिर एल्बो को एकदम ओपन करके रखिए, शोल्डर को भी। लंबी गहरी सांस भरिए लंग्स में, चेस्ट में, और फिर प्रेस कीजिए हथेली से सिर की डायरेक्शन में, और सिर से हथेली की डायरेक्शन में पूरा प्रेशर लगाइए, प्रेस कीजिए, स्ट्रेच कीजिए। लगातार प्रेस करते रहिए, और इसके बाद रिलैक्स हो जाइए, लंबी गहरी सांस भर लीजिए। तो इस तरह से आप इस स्टेप को कीजिएगा लगभग 3 टाइम्स। इसके बाद नेक्स्ट है, अपने दोनों हाथों का फिंगर लॉक लगा लीजिए, और अपने दोनों हाथों को एकदम सिर के पीछे रख लीजिए। इस तरह से अपनी चेस्ट को ओपन कीजिए, शोल्डर्स को ओपन कीजिए, एल्बोज को ओपन कीजिए, और प्रेस कीजिए। अपनी हथेली से सिर की तरफ प्रेशर लगाइए, और सिर से हथेली की तरफ जितना ज़्यादा आप प्रेस कर सकते हैं प्रेस कीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ओके, इसके बाद इसी तरह से आप अपने दोनों हाथों का फिंगर लॉक लगा के रखिए, और फॉरहेड पे रखिए अपने हाथों को, और प्रेस कीजिए। अपने सिर से हथेली की डायरेक्शन में प्रेशर लगाइए, और हथेलियों से सिर की डायरेक्शन में प्रेशर लगाइए। जब आप ऐसा करेंगे तो पूरी आपकी नेक की मसल्स में स्ट्रेच फील होगा आपको। बहुत ही इफेक्टिव है ये नेक की मसल्स की स्ट्रेंथ के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए, नेक पेन, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। याद रखिएगा, आपको अपनी चिन को ऊपर नहीं करना है, फेस को जस्ट सामने रखना है, और पूरा प्रेस कीजिए। इस तरह से लगातार प्रेस करते रहिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और फिर रिलैक्स, लंबी गहरी सांस भर लीजिए, रिलैक्स कर लीजिए। तो इस तरह से ये सारी जो स्टेप्स हैं इनको आपको 3 to 4 टाइम्स करना है। स्टार्टिंग में आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है, अपने दोनों हाथों का फिंगर लॉक लगा लीजिए, और अपने दोनों हाथों को सिर के पीछे रख लीजिए। इस तरह से बैकबोन को स्ट्रेट करके रखिए, चेस्ट को ओपन करके रखिए, शोल्डर्स को ओपन कीजिए, एल्बोज को ओपन कीजिए, और फेस को सामने रखिए। अब देखिए, ब्रीद आउट कर इनहेल कीजिए, एंड एक्सेल करते ब्रीद आउट करते अपनी एल्बोज को जितना पास पास आप लेके जा सकते हो उतना लेके आइए। इस तरह से पूरा एल्बोज को जितना पास लेके आ सकते हो उतना लेके आइए, एंड ब्रीद इन करते हुए अपने हाथों को
एल्बोज को, शोल्डर्स को, चेस्ट को जितना ज़्यादा पीछे की डायरेक्शन में स्ट्रेच कर सकते हैं स्ट्रेच कीजिए। ब्रीद आउट करते हुए अपनी एल्बोज को बिल्कुल पास पास लेके आइए, इस तरह से टच करने की कोशिश कीजिए। जितना ज़्यादा पास पास लेके आ सकते उतना लेके आइए, टच करने की कोशिश कीजिए। एंड ब्रीद इन करते हुए पूरा लेके जाइए पीछे, इनहेल करते हुए पूरा पीछे लेके जाइए। हर बार लंबी गहरी सांस अपने लंग्स में, चेस्ट में भर के रखिए। ब्रीद आउट करते हुए आगे लेके आइए। बहुत ही इफेक्टिव है ये। जितना भी आपके अपर बॉडी में स्टिफनेस है, कर्व आया हुआ है, उसको ठीक करने के लिए, जिन्हें फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम है, नेक पेन है, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम उनके लिए भी, और जिन्हें अस्थमा की प्रॉब्लम है, ब्रेस्ट कैंसर है, उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है ये। हाथों की स्ट्रेंथ के लिए, जितना भी हाथों पर, शोल्डर्स पे एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए ब्रीदिंग करते पूरा पीछे की तरफ स्ट्रेच करेंगे। ब्रीद आउट करते आगे की तरफ लेके आएंगे। इस तरह से आप 10 टाइम्स इसको कीजिएगा और फिर रिलैक्स। ओके, इसके बाद नेक्स्ट करेंगे, थोड़ा पीछे हो जाती हूँ मैं। ओके, नेक्स्ट करेंगे, देखिए अपने दोनों हाथों को शोल्डर की हाइट पे चेस्ट के सामने रखिए एंड ब्रीद इन करते अपने दोनों हाथों को, नेक को, चेस्ट को, शोल्डर्स को पूरा स्ट्रेच कीजिए। जितना ज़्यादा आप अपने नेक की मसल्स को, शोल्डर्स की मसल्स को, हाथों की मसल्स को स्ट्रेच कर सकते उतना स्ट्रेच कीजिए। पूरा अपने अपर बॉडी को स्ट्रेच कीजिए, पीछे लेके जाइए एंड ब्रीद आउट करते हुए आगे लेके आइए। तो यदि आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है तो आपको अपने फेस को, नेक को नीचे बिल्कुल नहीं लेके जाना है, फेस को सामने ही रखना है जब आप आगे आ रहे हैं। ब्रीद इन करते हुए पूरा पीछे की तरफ स्ट्रेच कीजिए और होल्ड करने की कोशिश कीजिए। इस तरह से 10 सेकेंड होल्ड कीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। एक्सेल करते हुए आगे आ जाइए इस तरह से। ये बहुत ही इफेक्टिव एक्सरसाइज है, बहुत ही ज़्यादा। जिनको भी अपर बैक में एक्स्ट्रा फैट है, स्टिफनेस है, या फिर नेक पेन है, सर्वाइकल पेन है, फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम है, हंच बैक की प्रॉब्लम है, जिनके शोल्डर्स लगातार रॉन्ग पोस्चर में सिटिंग से, जिनके अपर बैक में कर्व आ गया है और शोल्डर आगे की तरफ झुके हुए हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ब्रीद इन करते हुए पूरा पीछे लेके जाइए, इनहेल करते हुए पूरा पीछे लेके जाइए, स्ट्रेच कीजिए एंड ब्रीद आउट करते आगे। और जितना भी हाथों पर, शोल्डर्स पे एक्स्ट्रा फैट है उसे बर्न करने के लिए, ब्रेस्ट की सुंदरता के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। तो इस तरह से आप 10 टाइम्स कीजिएगा। इनहेल करते हुए पूरा स्ट्रेच कीजिए, 10 सेकेंड होल्ड करेंगे एंड ब्रीद आउट करते हुए सामने आ जाएंगे। यदि आपको नेक पेन है तो आपको गर्दन को बिल्कुल भी आगे नहीं झुकाना है। तो इस तरह से इसे आप कीजिएगा। ये बहुत ही इफेक्टिव एक्सरसाइज है, आसन है। इनको करने से आपको निश्चित रूप से बहुत ही कम समय में रिलीफ मिलेगा। यदि आप करते हैं तो आप देखिएगा, रेगुलर यदि आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको ऐसा लगेगा 7 डेज में, विद इन 7 डेज में आपको लगेगा कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो गई है। जो नेक पेन था, सर्वाइकल पेन था, वो क्योर हो गया है। और यदि आप रेगुलर इसको करते हैं तो जितनी भी स्टिफनेस की प्रॉब्लम है, एक्स्ट्रा फैट की प्रॉब्लम है, अपर बॉडी में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, उनको क्योर करने के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इसको आप जरूर कीजिएगा और विद इन 1 मंथ में आप इसके रिजल्ट देखिएगा। तो अभी बस इतना ही। और यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो आप प्लीज इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। नमस्ते।